और ज़्यादा में पहुँच जाएंगे तो कर ही सकते हैं। 500 में तो नहीं ना पाएगा। 500 में नहीं आ पाएगा। जब तक आईफोन 15 आ जाएगा 15 ले देना इसको। तो आईफोन 12 और सस्ता हो जाएगा। अरे मैं ये कह रहा हूँ कि अडानी के पेस अडानी तो पर आईफोन 1000 शुरुआती वाला ले लेना जहाँ से शुरू हुआ है। आईफोन 6 ले लूँ। 6 शुरू हुआ है। 1000 पहुँच जाए शेयर में तो फिर आदमी ले ले। मेरे घर वाले के लिए हैं आईफोन। फिर पूरा ले लेंगे। फिर से सब ले रहे हैं एक लाइन से। जिसको जरूरत होगी सब ले लेंगे। हम न ले, ओ हमका जरूरत नहीं है आईफोन की जबरदस्ती। आईफोन तो बकवास। टायर बदल रहा है गाइस। गाड़ी का पुराना टायर कुछ नहीं है इसमें। हमारा नया टायर ब्लर हो गई वे पूरी। कैमरा कितना खराब है मेरा। नहीं टायर लग रहा है। हेलो गाइस, वी आर बैक। देखो मैं आया हूँ शाम के साथ। Hey guys. उसमें दिख भी नहीं रहा होगा तो समझा। हाय गाइस। बड़ा अजीब लग रहा है इतने दिनों बाद लोग बनाए हुए। देखिए गाइस, हम लोग आए थे टायर बदलवाने। फिलहाल टायर बदल चुका है। क्या बदलवाने आए के साथ? बैटरी नहीं है फिर भी चला रहे हैं क्या मोबाइल। 4% बैटरी में व्लॉग बन रहा है गाइस। देख रहे हैं, कर दूं क्या? डेडिकेशन है, देख लीजिए। हम लोग खड़े हुए हैं यहाँ पे। टायर बदलवाने आए तो पीछे वाला टायर पूरा घिस गया था और ब्रेक भी नहीं रखता था, उसको भी टाइट करा दी है। ये आप देख ही सकते हैं, ये पुराना टायर जो कि ख़त्म है कह सकते हैं उसको, जबकि स्कूटी की हालात वैसी ही है। आप जानते ही एक्सेस 125 बहुत ही बेहतरीन गाड़ी, और यही है। हम लोग अभी रुके हुए हैं, हम लोग फुल्की वुल्की खाएँ हैं, बस यही करते रहते हैं हम लोग कुछ ना कुछ। घर चल के बताते हैं और डिटेल में। तो हेलो गाइस, वी आर बैक और हम लोग आ चुके हैं घर में। देख ही सकते हैं मेरे को फ़ोन चार्ज बनाना पड़ा है। इतना कम, मतलब जब ये फ़ोन 2% बैटरी में आ जाता है तो अपन कैमरा यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो अपन जल्दी जल्दी वीडियो बना लेते हैं। अपने यही है कि स्कूटी आ चुकी है घर में और कुछ भी नहीं करा है हमने, सिर्फ ब्रेक, नया टायर लगवा लिया है। 100 कुछ होता है इसमें, 100 10 60 वाला ऐसा कुछ रहता है, वही करवा लिए हैं। रुक जाइए, लाइट चालू कर लेते हैं। बेहतरीन, देख लीजिए। ओह, मेरे बाल उठे हुए थे, कोई बात नहीं, डिंग डिंग। तो ये देख ही सकते हैं आप लोग, नया टायर एकदम फ्रेश न्यू कांटों के साथ। बहुत ही सारे टायर, आज बहुत गाड़ी चली है अपनी। और कुछ नहीं, बस इतना ही था इस ब्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, होप यू एंजॉयड द ब्लॉग। मेरे बाल बेहतरीन लग रहे होंगे आप लोग को, इसलिए लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, कमेंट, और ऐसे ही ब्लॉगों के लिए सपोर्ट करते हैं।